से इन्होंने जो कदम उठाया है दीगर मसाजिद के लिए, दीगर तंजीमों के लिए, ये काबिल तकलीद है, काबिल अमल है, लायक तहसीन है। मैं मुबारकबाद देता हूँ कच्ची मेहमान जमात के तमाम जिम्मेदारों को कि आपने ये जो बेड़ा उठाया और दूसरों के लिए एक जो नमूना आपने पेश किया, यह काबिल कदर है। अल्लाह तबारक व तआला इसका बेहतरीन बदला आपको दुनिया में भी अता फरमाए, आखिरत में भी अता फरमाए। और फिर मुफ्ती सुल्तान अहमद साहब और कारी उमर फारूक साहब ने जिस जांफशानी के साथ इन मौज़िनीन के नमाज की तरबियत और अज़ान के कलिमात की दुरुस्तगी के लिए मुस्तकिल 2 महीने से हम भी इसकी कारगुजारी सुन रहे थे, उसकी तरतीबें हमारे पास भी आ रही थी। इन्होंने जो कोशिशें की हैं, अल्लाह तबारक व तआला इनकी कोशिशों का बदला भी अता फरमाए। और जिस नीति एजाज़ात के साथ यहाँ पे आने वाले इन तालिबान मौज़िनीन के अज़ान